आओ चलो घूम आते हैं, तुम्हें उत्तराखंड दिखाते हैं। खिली धूप, शुद्ध हवा और मन को छू लेने वाले अद्भुत नजारों का आनंद उठाना चाहते हैं तो चले आइए नैनीताल के जोली कोट में। इस हिल स्टेशन को नैनी झील का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। यहाँ पर बर्ड वॉचिंग आपको अलग ही सुखद एहसास प्रदान करती है और बटरफ्लाई गार्डन में आपको मिलेगा तितलियों का एक अद्भुत संसार। यहाँ आकर नैना पीक, सरिया ताल, हिमालय बॉटनिकल गार्डन और बटरफ्लाई गार्डन का आनंद अवश्य लें।